अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल यूट्यूब ट्रक फैसल में। तो इंशाल्लाह अब आपको बहुत अच्छी गाड़ी का रिव्यू कराने जा रहे हैं। कुछ तस्वीरें और वीडियो हमारे पास आई है, तो फुल रिव्यू बहुत जल्द करेंगे इसी चैनल पर। तस्वीरें वगैरह दिखाते हैं। ये इसकी फर्स्ट लुक है, माशाल्लाह पाकिस्तान में लॉन्च हो चुकी है। तकरीबन इसका बहुत जल्द इंशाल्लाह रिव्यू करेंगे, आपको बताएंगे मुकम्मल डिटेल। फाइनल पाकिस्तान इंशाल्लाह ट्रक आ गए। बहुत अच्छे ट्रक आना शुरू हो गए हैं। रेनॉल्ड और अवीको, मान, मर्सिडीज और से बहुत ब्रांड आ चुके हैं। लेकिन ये ब्रांड पाकिस्तान में पहले इसकी बस लॉन्च हुई थी, अभी ये ट्रक आ चुका है। तो इंशाल्लाह जब ये इंपोर्ट में चलेगा तो पता लगेगा कि